दोस्तों, कल मेरे चाचा ने गाड़ी खरीदी और उसी दिन एक चोर ने उनकी गाड़ी चुरा ली। मुझे लगता है कि इस सब गाड़ियों में से ही उनकी गाड़ी कोई चोर ले जा रहा है। यही उनकी गाड़ी है। लेकिन इसे देखने से पहले दोस्त, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है, मैं पास कर दूंगा। मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे दोस्त, जाते जाते कमेंट में एग्जाम लिख देना। उनकी गाड़ी का तो पापड़ बन गया।